السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. تو آغاز کرتے ہیں آج کے سیشن کا, جو کہ رسٹ کے اوپر آج ہمارا 10واں سیشن ہوگا. اس سے پہلے کل کے حوالے سے اگر کوئی کوشچن ہے تو آپ پلیز بتا دیں. کل ہم نے رسٹ اور ہیپ ڈسکس کیا تھا, سوری اسٹیک اور ہیپ ڈسکس کیا تھا. اسٹیک اور ہیپ کے حوالے سے اگر کوشچن ہے تو پلیز بتا دیں. چلیں جی, آغاز کرتے ہیں اپنے آج کے سیشن کا. تو آج ہم دیکھیں گے سب سے پہلے اونرشپ کے رولز کیا ہوتے ہیں. تو جی, رول نمبر 1 ہے اونرشپ کا کہ ایچ ویلیو ان رسٹ ہیز اے ویریبل دیٹس کالڈ اٹس اونر. ٹھیک ہے, ہر ویریبل جو ہے نا, سوری ہر ویلیو جو رسٹ میں ہوگی اس کا کوئی نہ کوئی آنر ہوگا جو کہ ویریبل کے نام سے جانا جائے گا. اس کی بڑی اچھی ڈیٹیل یہاں اس سلائیڈ میں دی ہوئی ہے کہ ہمارے پاس ایک ویریبل ہے اے اور اس کی ویلیو ہے ہیلو ورلڈ فار ایگزامپل. تو یہ جو ویلیو ہیلو ورلڈ ہے نا, اس کا آنر کون ہے؟ اے. ٹھیک ہے, وہ اس کا آنر ہے ہیلو ورلڈ نام کی ویلیو کا. تو رول نمبر 1 کیا ہے کہ رسٹ کے اندر ہر ویلیو کا کوئی نہ کوئی آنر ضرور ہوگا اور اس کو رسٹ کی لینگویج میں ہم ویریبل کہیں گے. اب رول نمبر 2 ہے کہ ایک ویلیو کا ایک وقت میں ایک ہی آنر ہوگا. یہ بڑی سادی سی بات ہے کہ نمبر 1 تو یہ کہ ہر ویلیو کا کوئی نہ کوئی آنر ہوگا اور وہ ایک وقت میں ایک ہی ہوگا. تو اس کی ایگزامپل ہم لے لیتے ہیں کہ ہم نے ایک ویریبل بنایا فار ایگزامپل اے نام کا, اور اس کے اندر ایک اسٹرنگ ویلیو دے دی ہیلو. ٹھیک ہے, تو اب یہ جو ہیلو ویلیو ہے اس کا آنر کون ہے؟ اے. اگر ہم کرتے ہیں لیٹ بی از اکول ٹو اے, تو اب کیا ہوگا کہ یہ جو ویلیو ہے اس کا آنر اب اے سے ہٹ کے بی ہو جائے گا. ٹھیک ہے, اس کو ہم ذرا ڈیٹیل میں آگے جا کے دیکھیں گے, لیکن فی الحال یہاں پہ جسٹ آپ یہ سمجھ لیں کہ اب ہم نے جب بی از اکول ٹو اے کیا تو اب کیا ہو رہا ہے کہ اے کے اندر جو ویلیو پڑی تھی یعنی کہ ہیلو, اب اس کا آنر کون ہو گیا؟ بی نام کا ویریبل. تو اے کے پاس سے آنرشپ چلی گئی. اور رول نمبر 3 اس جانے کے بارے میں ڈسکس کر رہا ہے کہ وین دا آنر گوز آؤٹ آف دا اسکوپ سو ڈز دا ویلیو. تو ہوتا یہ ہے کہ جب بھی کسی پوائنٹ کے اوپر جا کے آنر کا اسکوپ ختم ہوتا ہے تو ساتھ ہی ویلیو بھی وینش ہو جاتی ہے. اس کو بھی ہم ذرا آگے جا کے دیکھیں گے کہ کہاں پہ کیسے کون وینش ہو رہے ہیں. ٹھیک ہے, فی الحال آپ نے 3 بیسک رولز یاد رکھنے ہیں. نمبر 1 تو یہ کہ رسٹ کے اندر ہر ویلیو کا کوئی نہ کوئی آنر ہوگا, اور رول نمبر 2 یہ کہ ایک وقت میں وہ آنر ایک ہی ہوگا, ایک سے زیادہ آنر نہیں ہو سکتے. رول نمبر 3 یہ ہے کہ جب آنر کسی اسکوپ سے آؤٹ ہوگا تو ساتھ ہی ویلیو کا کردار بھی ختم ہو جائے گا, ویلیو بھی اس کے ساتھ ہی ختم ہو جائے گی. اس کی ایگزامپل کیا ہے یہ ذرا دیکھنے والی چیز ہے. دیکھیں, ہم نے ایک فنکشن بنایا مین کا, یہ مین کا فنکشن یہاں سے سٹارٹ ہو رہا ہے اس کرلی بریکٹ کے سٹارٹ, سوری. تو اب چونکہ یہاں پہ ابھی تک یعنی کہ ہم نے معرض وجود میں اے کو نہیں لائے, اگر ہم اس لائن پہ یا اس کرلی بریکٹ کے بعد ابھی ہم اے کو یوز کرنے کی کوشش کریں تو یہ ایرر دے گا. ایرر کیوں دے گا؟ کیونکہ ابھی اے بنا ہی نہیں ہے نا,
रैम के अंदर, तो इस जगह पर आप ए को यूज नहीं कर सकते, ठीक है। फिर हमने यहां पर एक स्टेटमेंट दी और उसकी मदद से हमने एक वैल्यू बनाई हेलो, और हेलो का ऑनर बना दिया ए। अब हमारे पास एक ऑनर बन गया ए के नाम से, एक वेरिएबल बन गया ए के नाम से, और उसके अंदर वैल्यू आ गई हेलो। अब यहां से ऑनवर्ड हेलो जो है ना बिल्कुल एक वैलिड ऑनर है, वैलिड वेरिएबल है, उसको हम कहीं पे भी यूज कर सकते हैं, इसको प्रिंट करवा सकते हैं और मजीद इसके साथ कोई भी काम हम कर सकते हैं, ठीक हो गया। अच्छा, लेकिन इस ए का एक स्कोप है, इस वेरिएबल का एक स्कोप है, इसको हमने पीछे पिछले किसी लेक्चर में डिटेल में पढ़ा था कि जो स्कोप होता है ना वो आपका करंट करली ब्रैकेट के एंड तक होता है, यानी कि जहां पे जिस करली ब्रैकेट के बाद आपने कोई वेरिएबल डिक्लेयर किया होता है, कोई वेरिएबल बनाया होता है, उसी करली ब्रैकेट के एंडिंग पॉइंट तक वैलिड रहता है। ये देखिए, ये जहां पे हमने ए बनाया था और इस ए से पहले वाली करली ब्रैकेट थी ये, और इस वाली करली ब्रैकेट का जो एंडिंग है वो करली ब्रैकेट ये वाली है। तो अब ए का स्कोप इस जगह से लेकर इस जगह तक है, इस जगह के बीच में हम जितनी भी स्टेटमेंट्स लिखें उसमें ए का इस्तेमाल करें हम कर सकते हैं, ठीक है, यहां तक। लेकिन इस पॉइंट पे जाकर इस कर्ली ब्रैकेट के एंड के बाद अब ए वैलिड नहीं रहेगा, ए का स्कोप खत्म हो गया, ए रैम में से वैनिश हो जाएगा, और जो ही ए वैनिश हो जाएगा तो साथ ही उसकी ये जो ये वैल्यू है ना हेलो, ये भी साथ ही खत्म हो जाएगी। ये हमारा रूल नंबर 3 था कि जो ही वेरिएबल का या ऑनर का स्कोप खत्म होता है तो साथ ही वैल्यू का भी अंतिम संस्कार हो जाती है, ठीक हो, मतलब खत्म हो जाती है रैम में से। तो ये थी रूल नंबर 3 की एग्जाम्पल कि हम इस पॉइंट के बाद अब ए को यूज नहीं कर सकते, अगर हम ए को यूज करेंगे कहीं पे तो एरर आएगा। अच्छा, अब ये स्कोप क्या होता है, ये वही बात डिस्कस हो रही है कि स्कोप ऑफ द वेरिएबल है वो रेंज जिस रेंज में रहते हुए आप उस वेरिएबल को यूज कर सकते हैं, और उस रेंज के अंदर अंदर वो जो आइटम या वेरिएबल होता है वो यूजेबल होता है, वैलिड होता है, और जो ही वो उस स्कोप से, उस रेंज से बाहर जाता है तो फिर वो अनयूजेबल हो जाता है, आप उसको यूज नहीं कर सकते, ठीक है। ये उसी तरह की एग्जांपल है कि जैसे हम ऑलरेडी पहले देख चुके हैं कि ये देखें, इस स्टेटमेंट से पहले वाला जो पोर्शन है यहाँ पे चूंकि अभी तक एस डिफाइन नहीं हुआ हुआ, तो यहाँ पे अगर आप एस को यूज करने की कोशिश करें तो आपको एरर आएगा कि एस इज नॉट डिफाइंड और डिक्लेयर्ड है। उसके बाद इस लाइन से आपने एस को डिक्लेयर कर दिया, एस मौरज वजूद में आ गया, तो यहां से आगे अब आप एस को यूज कर सकते हैं, उसको प्रिंट करवा लें और व्हाटएवर आप जो करना चाह रहे हैं वो करते रहें। तो ये जो एस की वैलिडिटी है ना, ये रहेगी यहां तक, ये है एस का स्कोप इसके डिफाइन होने से लेके नेक्स्ट जो करली ब्रैकेट का एंड हो रहा है यहां तक।
तो यहां तक आप इसको यूज कर सकते हैं। इसके बाद, इस पॉइंट के बाद एस का स्कोप ओवर हो जाएगा और अब आप इन एरियाज में एस को इस्तेमाल नहीं कर पाएंगे, अगर करेंगे तो एरर आ जाएगा। ठीक है, तो इसी चीज को, इस स्कोप वाले एग्जांपल को भी हम थोड़ा सा प्रैक्टिकली प्रोग्राम करके देख लेते हैं कि ये स्कोप किस तरह से काम कर रहा हो। तो जनाब हम चलते हैं अपने कोड विंडो की तरफ। ठीक है, ये कोई हमारा फंक्शन है। हम क्या करते हैं, हम लेट माई वेरिएबल इज इक्वल टू टेस्टिंग स्कोप कर लेते हैं। तो हमने क्या किया, हमने एक वेरिएबल डिफाइन किया जिसका नाम था माई वेर, बल्कि वेरिएबल नहीं, हमने स्ट्रिंग लिटरल डिफाइन कर लिया। ये चीजें क्या है आगे जाके डिस्कस कर लेंगे अभी। और फिर हमने इसको प्रिंट करवा लिया। अब इस प्रोग्राम को करते हैं सेव और कार्गो रन करके देखते हैं कि प्रोग्राम चल रहा है कि नहीं चल रहा। सॉरी, मैं आपके साथ स्क्रीन भी शेयर कर दूं। देखिए, ये हमारा जो प्रोग्राम है ये रन हो गया और इसने एक डिस्प्ले कर दिया टेस्टिंग स्कोप। देखें, ये जो वेरिएबल है माई वेयर नाम का, ये यहाँ इस लाइन में डिफाइन हो रहा है और इसका जो स्कोप है या इसकी जो वैलिडिटी है, वो अगर हम यहाँ पे बिलफर्ज कोई एक लाइन लिख देते, दूसरी लाइन लिख देते, तीसरी लाइन लिख देते, चौथी लाइन लिख देते, वगैरह वगैरह, तो इसकी जो वैलिडिटी है इस एस की, सॉरी माई वेयर की, वो जिस ब्लॉक ऑफ कोड में डिफाइन हुआ, यानी कि ये जो माई वेयर डिफाइन हुआ था वो इस ब्लॉक ऑफ कोड में हुआ था, इस ब्लॉक ऑफ कोड का जो एंडिंग करली ब्रैकेट है वो ये है। तो ये जो माई वेयर है, इसको आप इस लाइन के बाद से लेके इसके स्कोप की एंडिंग करली ब्रैकेट तक, यहां तक आप इस वेरिएबल को इस्तेमाल कर सकते हैं, इस पर ऑपरेशन परफॉर्म कर सकते हैं, इसको प्रिंट करवा सकते हैं, इसको किसी दूसरे वेरिएबल के साथ कंकेटिनेट कर सकते हैं, व्हाटएवर आप जो भी करना चाहें वो आप यहां तक कर सकते हैं। इसके बाद ये एस या सॉरी माई वेयर जो है ये एक्सेसिबल नहीं रहेगा। अब इसी स्कीम को हम थोड़ा सा और डिफाइन कर लेते हैं। हम कहते हैं कि हमने यहाँ पर एक और स्कोप या एक और ब्लॉक ऑफ कोड बना लिया, वो हम यहाँ तक बना लेते हैं। हम यहाँ पे लेट इंट, सॉरी लेट माई इंट इजर इज इक्वल टू 10,
तो ये देखिए, हमने ये एक छोटा सा प्रोग्राम बना लिया। इसमें हमने मेन स्कोप के बाद एक इंटीजर वेरिएबल डिफाइन किया। अब ये जो इंटीजर वेरिएबल डिफाइन हुआ है, ये इस कर्ली ब्रैकेट के बाहर डिफाइन हुआ है। तो इसका जो एंड है वो यहाँ तक वैलिड है। ये देख रहे हैं आपके सामने रस्ट में, ये एक लाइन सी शो कर दी है। तो ये जो कोड का ब्लॉक है, ये यहां से लेके ये लाइन आप देख रहे हैं सीधा चलती आ रही है, यहां तक वैलिड। ठीक है, तो ये चूंकि इस जो इंटीजर है, माई इंटीजर, ये इस ब्लॉक के अंदर डिफाइन हुआ है, तो इसकी जो स्कोप है या इसकी वैलिडिटी है या ये जो इसकी अवेलेबिलिटी है, वो इस लाइन जहां पे ये डिफाइन हुआ है यहां से लेके इसकी कॉरेस्पॉन्डिंग एंडिंग कर्ली ब्रैकेट यहां तक ये हमें अवेलेबल होगा। फिर हमने क्या किया कि हमने इसके अंदर एक और ब्लॉक बनाया यहाँ पे, ये आप देख रहे हैं। उस ब्लॉक में जाके हमने एक माई वेयर डिफाइन कर लिया, एक स्ट्रिंग लिटरल। अब ये जो स्ट्रिंग लिटरल है माई वेयर का, ये चूंकि इस वाले ब्लॉक ऑफ कोड के अंदर रहते हुए बना है, तो इस माई वेयर की अवेलेबिलिटी इस लाइन से लेके यहां तक होगी, इसके बाद नहीं होगी। लेकिन माई इंटीजर जो है वो चूंकि इस जगह से बना है, तो इसकी अवेलेबिलिटी इस लाइन से लेकर इस पॉइंट तक होगी। ये जो ब्लूश वाला आपको जगह नजर आ रही है, ये है स्कोप ऑफ माई इंटीजर। जबकि माई वेयर का जो स्कोप है वो ये है कि ये अपने करंट ब्लॉक के अंदर डिक्लेरेशन जिस ब्लॉक के अंदर हुई होती है, इसकी अवेलेबिलिटी उसी कोड ऑफ उसी ब्लॉक ऑफ कोड के एंड तक के अंदर अंदर होती है। अब इस प्रोग्राम को रन करवा के देखते हैं हमने इसमें किया क्या। मैं इसकी थोड़ी सी एक्स्ट्रा लाइंस कम कर देता हूँ ताकि आपको एक ही स्क्रीन के ऊपर पूरा प्रोग्राम नजर आना शुरू हो जाए। ये देखें, तो ये है हमारा प्रोग्राम मेन का। इसमें हमने क्या किया, एक माई टीचर डिफाइन किया और एक माई वेयर डिफाइन किया। लेकिन इन दोनों के स्कोप में फर्क है। माई टीचर का स्कोप इतना है, जबकि माई वेयर का जो स्कोप है वो यहां तक है। तो हमने क्या किया कि हमने इस इंटरनल ब्लॉक ऑफ कोड के अंदर जाके भी इंटीजर को प्रिंट करवाया और फिर यहां से बाहर आके भी माई इंटीजर को प्रिंट करवाया। इसी तरह से माई वेयर को हमने इस वाले ब्लॉक के अंदर भी प्रिंट करवाया और इस वाले जो बाहर वाला जो ब्लॉक है जो इसके स्कोप से बाहर है वहां पे भी हमने इसको प्रिंट करवाने की कोशिश की। अब इस प्रोग्राम को सेव करते हैं और उसको चला के देखते हैं कि ये प्रोग्राम हमें क्या रिस्पॉन्स देता है। तो जनाब चलते हैं अपनी कमांड विंडो की तरफ। तो यहां पे हम करते हैं कार्गो रन। कोई देखिए इसने एरर दे दिए। तो पहला एरर तो मेरी अपनी वजह से आया है कि मैंने कहीं पे स्पेलिंग की गलती कर दी। स्पेलिंग की गलती को हम ठीक कर लेते हैं और क्लियर करने के बाद कार्गो रन करते हैं। जी, तो अब ये हमें बता रहा है कि लाइन नंबर 12 में ये जो कमांड है और इसके अंदर जो लाल रंग लगा हुआ है नीचे ये वाला, और ये बता रहा है कि जो माई वेयर है ये नॉट फाउंड इन दिस स्कोप। ये लाइन नंबर 12 जो है ना, ये इस माई वेयर
का स्कोप यहाँ लाइन नंबर 12 तक नहीं है। अब हम जाते हैं वापस अपनी कोडिंग स्क्रीन में और वहां जाके देखते हैं कि लाइन नंबर 12 में हमने कौन सा वेरिएबल डाल दिया है जो कि इस स्कोप में नहीं आ रहा। तो देखें लाइन नंबर 12 में हमने माई वेयर को प्रिंट करवाने की कोशिश की है, और जैसा कि आप लोग जानते हैं कि माई वेयर चूंकि इस ब्लॉक ऑफ कोड में डिफाइन हुआ था, तो माई वेयर का जो स्कोप है या माई वेयर का इफेक्टिव एरिया है वो यहाँ तक है, लाइन नंबर 11 तक है। लाइन नंबर 11 के बाद अगर आप माई वायर को यूज करने की कोशिश करेंगे तो प्रोग्राम एरर देगा, जिस तरह की हमें एरर दे रहा है। अब अगर हम यहाँ से इस लाइन को डिलीट कर देते हैं, इस प्रोग्राम को सेव करते हैं और फिर दोबारा से अपनी कोडिंग सॉरी टर्मिनल विंडो में जाके इस प्रोग्राम को एक बार फिर कंपाइल करने की कोशिश करते हैं, तो देखें अब ये बिल्कुल सही तरीके से कंपाइल भी हो गया और रन भी हो गया। ये एक छोटी सी एग्जांपल हमने देख ली स्कोप की, कि किसी भी वेरिएबल का जो स्कोप होता है वो जिस ब्लॉक ऑफ कोड में वेरिएबल डिफाइन हुआ होता है उस ब्लॉक के एंड तक होता है। जिस तरह की एस जो है वो अगर यहाँ पे डिफाइन हो रहा है तो एस का जो स्कोप है वो इस ब्लॉक की एंडिंग करली ब्रैकेट तक अवेलेबल होगा, इसके बाद आप एस को इस्तेमाल नहीं कर सकते वरना वो एरर दे देगा। जिस तरह की हमने अपने प्रोग्राम में जब प्रैक्टिस करने के लिए स्कोप से बाहर उस वेरिएबल को प्रिंट करवाने की कोशिश की तो हमें एरर आ गया। ठीक है, आगे ये वही डिटेल दी हुई है कि द वेरिएबल इज वैलिड फ्रॉम द पॉइंट एट विच इट इज डिक्लेयर्ड अंटिल द एंड ऑफ द करंट स्कोप। When S comes into S से means वो जो variable का नाम था, the variable when comes into scope it is valid और it remains valid until it goes out of scope। तो जब ये अपने scope से out हो जाता है तो उसके बाद ये accessible नहीं रहता, valid नहीं रहता। अच्छा, ये जो भी हमने अपने program में code करते हुए एक चीज देखी थी कि हमने कोई नाम दिया था कि let my where is equal to और फिर double quotes में string दिया था, ये स्ट्रिंग लिटरल कहलाता है। ठीक है, होता क्या है कि स्ट्रिंग लिटरल जब भी आपका प्रोग्राम कंपाइल होता है तो कंपाइल टाइम के ऊपर जहां जहां पे आपने वो स्ट्रिंग लिटरल का नाम यूज किया होता है वहां वहां पे उस नाम की जगह उसकी वैल्यू जो रेस्ट का कंपाइलर है ना वो जाके कॉपी पेस्ट कर देता है। ठीक है, अगर हम इसी एग्जाम्पल में जाएं जो भी हमने कोड की थी, तो हमने यहाँ पे देखिए माई वेयर नाम का एक स्ट्रिंग लिटरल बनाया था। ये स्ट्रिंग वेरिएबल नहीं है, स्ट्रिंग लिटरल है। इसमें क्या फर्क है, तो जिस वक्त ये इसको कंपाइल करना शुरू करेगा तो जहां जहां पे इस प्रोग्राम में माई वेयर लिखा होगा तो कंपाइल टाइम पे वो माई वेयर की जगह जाकर ये वैल्यू कॉपी पेस्ट कर देगा। इस तरह से कुछ शक्ल बन जाएगी उसकी, यानी कि जिस टाइम प्रोग्राम कंपाइल होगा ना तो जहां जहां पे हमने ये माई वेयर लिखा था वहां वहां पे कंपाइलर जाकर ये उसकी वैल्यू लिख देगा और फिर उसको प्रोग्राम को रन करेगा। ठीक है, तो ये जो स्ट्रिंग लिटरल होते हैं ना ये वहां पे यूजफुल होते हैं जहां पे हमने कोई कॉन्स्टेंट वैल्यू कोई देनी हो और हम नहीं चाहते कि हम उसको बार बार चेंज करें, तो हम क्या करते हैं कि हम उसको स्ट्रिंग लिटरल बना के उस स्ट्रिंग लिटरल का नाम यूज करना शुरू कर देते हैं। तो जब प्रोग्राम कंपाइल होना शुरू होता है तो वो जहां जहां पे उस स्ट्रिंग लिटरल का ऑनर का नाम लिखा होता है यानी कि वेरिएबल का नाम लिखा होता है वहां वहां पे जाके वो उसको रिप्लेस करके उसकी वैल्यू कॉपी पेस्ट कर देता है। दूसरी चीज होती है स्ट्रिंग वेरिएबल। वेरिएबल वो होता है, अब स्ट्रिंग लिटरल जो है ना इसकी ड्यूरिंग एग्जीक्यूशन ऑफ द प्रोग्राम रन टाइम पे आप वैल्यू चेंज नहीं कर सकते। जो आपने कोडिंग टाइम के ऊपर स्ट्रिंग लिटरल की वैल्यू दे दी और कंपाइल टाइम पे वो जगह जगह पे जाके पेस्ट हो जाएगी जहां जहां पे वो यूज हो रहा है आप उसको चेंज नहीं कर सकते। लेकिन सपोज आपका प्रोग्राम ऐसा है कि आपने एंड यूजर से उसका नाम पूछना है, अब हमें पहले से तो नहीं पता कि हमारे एंड यूजर का नाम क्या होगा जिसको हम प्रोग्राम बना के दे रहे हैं या वो क्या एंट्री करेगा, तो अब जब ऐसी वेरिएबल किसी पर डाटा आता है जो कि आपको कंपाइल टाइम पे पहले से पता ना हो कि आपने वहां पे क्या डाटा डालना है, जिसना फॉर एग्जाम्पल कोई किसी आपने यूजर से इनपुट लेनी है तो आपको नहीं पता कि यूजर क्या इनपुट करेगा, तो ऐसी सूरत हाल में आप जो स्ट्रिंग लिटरल की जगह आप स्ट्रिंग टाइप यूज करते हैं। स्ट्रिंग टाइप जो है
ये एलोकेटेड होती है हीप के ऊपर, जो हमने कल डिटेल में पढ़ा था, हीप और स्टैक। और ये वो डेटा स्टोर करने की कैपेबिलिटी रखती है, टेक्सचुअल डेटा, जिसका साइज हमें कंपाइल टाइम पे पता नहीं होता। ठीक है, तो ये सारी चीज़ें हम कल डिटेल में डिस्कस कर चुके हैं ऑलरेडी, तो अब हम लेके चलते हैं इसको यहाँ से आगे और देखते हैं कि स्ट्रिंग को हम कैसे बना सकते हैं। तो स्ट्रिंग को बनाने का तरीका ये है कि आप उसी तरह से लेट एस वेरिएबल नेम यानी कि एस इज इक्वल टू कैपिटल एस के साथ स्ट्रिंग, फिर डबल कॉलन, फिर फ्रॉम, और आगे स्मॉल ब्रैकेट्स में वो अपना टेक्स्ट स्ट्रिंग दे दें, तो ये एक वेरिएबल डिक्लेयर कर देगा स्ट्रिंग टाइप का। ठीक है, अब इसके अंदर जो डबल कॉलन है ये क्या चीज़ है, ये क्या कर रहा होता है, इसकी डिटेल हमारे आगे आइंदा आने वाले किसी चैप्टर में डिटेल से हम पढ़ेंगे इसका क्या मतलब है। फिलहाल आप ये समझ लें कि ये बेसिकली नेम स्पेस को रेफर कर रहा होता है और उसके अंदर किसी फंक्शन को कॉल कर रहा होता है। तो अभी जो हमने लिखा है लेट एस इज इक्वल टू स्ट्रिंग डबल कॉलन फ्रॉम हेलो, तो ये क्या कर रहा है कि ये एस नाम का एक वेरिएबल बना रहा है रैम में, और उसके लिए क्या कर रहा है कि ये स्ट्रिंग की जो नेम स्पेस बनी हुई है रस्ट के कंपाइलर के पास, वहां से फ्रॉम का फंक्शन कॉल कर रहे हैं, और उस फ्रॉम के फंक्शन को एज ए पैरामीटर दे रहा है हेलो वैल्यू। ठीक है, तो ये चीज जब एग्जीक्यूट होगी तो हमारे पास रैम में एक एस नाम का वेरिएबल बन जाएगा और उसके अंदर वैल्यू स्टोर हुई होगी हेलो। अच्छा, अब इसको हम थोड़ा सा कोड करके देख लेते हैं वापस प्रैक्टिस के लिए। अब इस प्रोग्राम को हम थोड़ा सा सादा कर लेते हैं। तो हम कहते हैं लेट माई वेयर इज इक्वल टू, अब हम इसको स्ट्रिंग लिटरल बनाने के बजाय हम इसे कहते हैं स्ट्रिंग डबल कॉलन फ्रॉम माई स्ट्रिंग वेरिएबल, और फिर इसी सेम वेरिएबल को हम प्रिंट भी करवा लेते हैं। तो चलते हैं हम अपने टर्मिनल विंडो के ऊपर और उसको रन करके देखते हैं कि ये प्रोग्राम हमें क्या रिस्पॉन्स देता है। तो ये देखें, अब जब हमने इसको चलाया तो इसने कह दिया माई स्ट्रिंग वेरिएबल, जो हमने एक स्ट्रिंग वेरिएबल बनाया था उसको उसने शो कर दिया था, प्रिंट करवा दिया। अब हम इसमें थोड़ा सा और चेंज लेके आते हैं। हम इसमें जो वेरिएबल की वैल्यू थी इस माई वेयर की, उसको चेंज करवा के पाकिस्तान कर देते हैं। और अब हम इसको यहीं पे कंपाइल करवा के देखते हैं। तो ये देखें, हमने अपनी रस्ट के वो जो कोड है उसकी विंडो के अंदर ही हमने साथ अपना टर्मिनल भी खोल लिया, ताकि आपको बार बार वो जो स्विचिंग वाला मसला होता है वो ना करना पड़े। ऊपर तो हमारे कोड आ रहे हैं इस वाले पोर्शन में, और नीचे हमारे पास कंपाइलर वाली विंडो, टर्मिनल वाली विंडो आ रही है जिसमें हम देख रहे हैं इसको कंपाइल करके। ठीक है, तो हमने देखा कि हमारे इस प्रोग्राम ने अब पाकिस्तान नाम का एक वैल्यू माई वेयर में स्टोर की, और स्टोर करने के बाद उसने उसको प्रिंट भी करवा दिया।
तो अब हम चाहते हैं कि इस पाकिस्तान के अंदर हम कोई टेक्स्ट अपेंड कर दें। अपेंड से क्या मुराद है? कि हम उसके अंदर कुछ वैल्यू ऐड कर दें। ठीक है, इसके लिए हमें ना जो रेस्ट होती है एक बिल्ट इन फंक्शन प्रोवाइड करती है पुश अंडरस्कोर एसटीआर का। पुश अंडरस्कोर एसटीआर क्या करता है कि इस किसी स्ट्रिंग वेरिएबल के अंदर मजीद टेक्स्ट ऐड करवा देता है। तो हम यहाँ पे ट्राई करते हैं माई वेर डॉट पुश अंडरस्कोर एसटीआर और ब्रैकेट में वो वैल्यू दे देते हैं, हम कहते हैं जिंदाबाद। और अब हम इसको प्रिंट एलन करवा लेते हैं साथ ही, ताकि हमारे सामने नया वाला जो स्ट्रिंग बना है वो भी प्रिंट हो जाए। तो ये देखें जी, ये है हमारा टोटल कोड कि फंक्शन मेन है, उसके अंदर हमने एक वेरिएबल बनाया माई वेयर के नाम का, जिसके अंदर हमने वैल्यू डाल दी पाकिस्तान, और फिर हम इसको प्रिंट करवा लिया। तो प्रिंट करवाने के बाद हमने क्या किया, हमने माई वेयर में पुश करवाया कुछ स्ट्रिंग, और वो स्ट्रिंग हमने क्या वैल्यू दी उसको, जिंदाबाद। तो ये जिंदाबाद इस पाकिस्तान के बाद ऐड हो जाना चाहिए, और देन उसको हमने प्रिंट करवा के देख लिया। ठीक है, अब हम क्या करते हैं, अब हम यहाँ पे से टर्मिनल विंडो को ख़त्म करते हैं, क्योंकि अब हमारा काम थोड़ा सा होने लगा है कम्प्लेक्स। और आपकी आसानी के लिए अब हम क्या करेंगे कि इस कोड को सेव करने के बाद हम बाकायदा अपनी बड़ी वाली टर्मिनल विंडो में जाएंगे। क्लियर कार्गो रन, इसने में एरर दे दिया। और एरर क्या दिया, हम एरर पढ़ के देखते हैं। कहता है कैन नॉट बोरो एज म्यूटेबल। अब ये बता रहा है कि देखिए आप क्या करना चाह रहे हैं, वापस आते हैं कोड में। इसने बताया कि लाइन नंबर 5 में आप, लाइन नंबर 5 में आप वेरिएबल के अंदर कुछ डेटा डालना चाह रहे हैं, लेकिन वो जो वेरिएबल है वो तो इम्यूटेबल है। आपको पता है कि जो रेस्ट के वेरिएबल्स होते हैं डिफॉल्ट में इम्यूटेबल होते हैं। वो पहली बार तो वैल्यू ले लेते हैं, लेकिन उसके बाद वो वैल्यू रिटेन रखते हैं, दोबारा उसमें आप चेंज नहीं कर सकते। अगर आप चेंज करना चाह रहे हैं तो वो कहते हैं कि आप इसको म्यूटेबल डिफाइन करें। ठीक है, अब हमने इसको म्यूटेबल बना दिया, लेट म्यूट माई वेयर और आगे जो भी है। अब हम इसको सेव करने के बाद दोबारा से कमांड विंडो में जाके चला के देखते हैं कि अभी हमें वही एरर देता है कि नहीं देता। तो देखें ये बिल्कुल प्रोग्राम चल पड़ा, इसने पहले जो वेरिएबल बनाया था पाकिस्तान वैल्यू उसके अंदर डाली थी, उसने उसको उसको प्रिंट करवा दिया। उसके बाद हमने पुश अंडरस्कोर एसटीआर का फंक्शन कॉल किया स्ट्रिंग के ऊपर, उसमें हमने जिंदाबाद को अपेंड करवाया, ऐड करवाया, उसको दोबारा प्रिंट करवाया, तो वो हमारे सामने जो नया एडेड वैल्यू के साथ जो वेरिएबल था वो डिस्प्ले हो गया, जिसके अंदर वैल्यू आ रही थी पाकिस्तान जिंदाबाद। तो यहाँ पे हम लेते हैं एक छोटी सी 5 मिनट की ब्रेक, और 10:45 में हम सेशन को यहीं से स्टार्ट करेंगे। और अगर आपके कोई क्वेश्चन होंगे यहाँ तक तो वो लेंगे, वरना फिर हम आगे मूव ऑन करेंगे। ठीक है, तो मिलते हैं 10:45 पे वापस।